माँ, आपने मेरा पक्षी का घोंसला ले लिया है। यह मैंने खुद उठाया था। जल्दी वापस दो। आपने घोंसला धर ले लिया। माँ पक्षी दुखी हो जाएगी, तो मैं उनकी माँ पक्षी को ढूंढने में मदद करता हूँ। तोता माँ, क्या यह आपका बच्चा है? यह मेरे अंडे नहीं है। मेरे अंडे तो अब चूजे बन गए हैं। मोर माँ, क्या यह आपका बच्चा है? मैं एक नर मोर हूँ, मैं अंडे नहीं दे सकता। छोटे बतख, क्या यह आपका बच्चा है? इतना छोटा, ये अंडे तो मेरे नहीं है। मैना माँ इन्हें बचाना चाहती है, तो ये जरूर मैना माँ के बच्चे होंगे। मैना माँ चिंता मत करो, मैं इन्हें पेड़ पर रख दूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।